अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एवरीथिंग। दोस्तों, आज हम आपको शो कर रहे एक माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत कोटा है जो केजीएन गोट फार्म महाड़, जिनके ओनर है सद्दाम तारे भाई, और जिनके मैंने दोनों नंबर मेंशन कर दिए हैं स्क्रीन पे। दोस्तों, इनके पास है माशाल्लाह कोटा। और दोस्तों, इसके कान वगैरह, इसकी गला पट्टी, इसका स्ट्रक्चर देखिए आप, माशाल्लाह बहुत ही अच्छे सिक्के भी खड़े हैं दोस्तों। और इसने अभी जस्ट 2 दांत किया हुआ है। चाहिए तो किसी को वीडियो मिल जाएगी दांत की। और हाइट भी 34 से 35 इंच इसकी है। अगर किसी को हाइट के लिए भी डाउट है तो आप लोग हाइट नाप के वीडियो मांग सकते हैं। और वज़न आएगा लगभग 50 केजी। माशाल्लाह अच्छे स्ट्रक्चर का कोटा है दोस्तों। कलर पैटर्न भी माशाल्लाह बहुत ही अच्छा है। और ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और किसी को अगर अपने ऐसे ही शो करने हैं बकरे, तो अपना नंबर कमेंट में दीजिए, तो इंशाल्लाह हम ज़रूर कांटेक्ट करेंगे। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़। एंजॉय द वीडियो गाइस।